Hello dear students, now we are starting the fourth chapter, that is atomic structure and chemical bonding. The syllabus remains unchanged for this chapter this year. So the syllabus will be, you will be learning about the mass number and the atomic number, isotopes and octet rule, where you will be learning definition of what atom, then constituents of an atom, what is nucleus, and electron, proton, mass number, atomic number, etc. Then you will be learning about the 2n square rule, octet rule, reasons for chemical activity of an atom, definitions and examples of isotopes of hydrogen, carbon and chlorine. Then you will be learning about the orbital structure of covalent and electrovalent bond. So starting up with introduction, as you all know that Maharishi Kanada in 6th century BC in India gave this idea of Parmanu, and he has only said that Parmanu add on to form a bigger particles called Anu. So Parmanu is small, and when it combines it forms Anu, which is known as molecule. So what is matter made up of? Many scientists, many philosophers were working, and previously it was thought that it is made from the fire, air, sky, water and earth. They were the five fundamental elements. Okay, but now we know that they are pure substances. Okay, so they are made up of one kind of atoms and has a definite set of property. In 500 BC, Maharishi Kanad actually postulated, he was a great Indian philosopher, and he said that matter consisted of indestructible particles called Parmanus. And when we divide matter into tinier particles, ultimately we reach a stage when the matter cannot be divided further. Matter is also known as Padarth, and matter is made up of Parmanu, which is the smallest particle. Later on, one more Indian philosopher, Pakuda Katyayama, has already, on the basis of Rishi Kanad's view, he has added some more thing to it, and he said that indivisible particles come in different combination to make up of different kind of matter. That means they form molecules. Some Greek philosophers also were working on it, and they said, Democritus and Leucippus, and they said that we divide matter continuously, then we reach a stage where it cannot be divided further. Okay, and they called it as atomos, which means indivisible in Greek. So this is the Greek word known as atomos, which means indivisible. So this way, these theories actually gave birth to the discovery of small particle known as atom. In 1808, John Dalton, he was a chemist and physicist, English scientist, he described that atom is the smallest particle exhibiting all the property of that particular element, and he gave a theory which is known as Dalton's atomic theory. So what are the main features of his atomic theory? It is, first, all matter is made up of very tiny particles called atoms. Atoms are indivisible particles which cannot be created or destroyed in a chemical reaction. Atoms of a given element are identical in mass and chemical properties. Atoms of different element have different masses and chemical properties. Atoms combine in a ratio of small whole numbers to form compounds. The relative number and kinds of atoms are constant in a given compound. So these were the main postulate of Dalton's atomic theory. So the latest research which was done about atoms have proved that most of the features of Dalton's atomic theory are incorrect. But he was only right in telling that atoms take part in chemical reaction. This is the only true thing, otherwise all the things are incorrect. In late 19th and early 20th century, they show that atoms are divisible and they are composed of still smaller particles, and the particles are electron, protons and neutrons. Now these particles were called fundamental particles or subatomic particles. So electron, protons and neutrons, which are smaller particles, are called as fundamental particles or subatomic particle. And how it was proved the existence of these subatomic particles? That
atom actually was electrically neutral, but it gains a positive or a negative charge. How it gains? This experiment, when static electricity was studied, they were rubbing the glass rod with silk cloth. Some charge came on the rod and it started attracting that silk cloth. So when these things happen, they have come to know that this matter has some charged particles and they carry positive or negative charge. But atom as a whole is neutral, so there must be equal and opposite charges, positive and negative, which balance each other. These positive and negative charge balance each other, and thus in ordinary condition atom is electrically neutral. Okay, now comes the discovery of electrons. How electrons were discovered? So electrons were actually discovered by J.J. Thomson, but on what basis? The basis was William Crookes. Actually, William Crookes was he discovered cathode rays, and he was studying electrical discharge in gases, and thus he observed some rays and called it cathode rays. Later on, J.J. Thomson called or discovered that these cathode rays are composed of negatively charged particle, and he called them electrons. So William Crookes actually helped J.J. Thomson to discover electrons. William Crookes was also a British scientist, and he was studying the phenomenon of electrical discharge through gases. And what he was actually using, he was using this discharge tube, which is there on the screen. You can see this discharge tube. It is also known as cathode ray tube. It is almost empty. Very low pressure of gas is present. All the gas has been taken out through the vacuum pump. Only a very small amount of gas is present, and the negative terminal of the battery is connected to cathode, and the positive terminal is connected to anode. So cathode and anode are made, then there is a stand, then there is a power source. So this is the setup which William Crookes has set up. The glass tube is sealed at both the ends with metal plates, and the gas is present at very low pressure. And when high voltage current was passed through the circuit, this kind of discharge, you can see on the screen, this kind of discharge, electrical discharge, was seen. It was called cathode, and they were going towards the positive terminal, that is anode. Let's see that what are the properties of cathode rays. Cathode rays travel in a straight line, and how you will prove this? We have kept one object in their path, so we can see the shadow at the back. This shows that the cathode rays travel in a straight line. So this is the property of cathode ray. Then cathode ray consists of negatively charged particle. J.J. Thomson studied the characteristic of these rays. So cathode rays consist of negatively charged particles. Now they are called as electrons, and how he has shown it, he has put electrical field was applied in the path of cathode ray, and the deflection was seen. Then he has put a magnetic field also. When a magnetic field was applied in the path of cathode rays, then also the deflection was seen in the direction in which moving negative charge would be deflected. Cathode rays also produce X-rays. This you will study in higher classes, that how these X-rays are produced. So let's once again recall what are the properties of cathode ray. Because they travel at a very high speed, almost equal to the speed of light, and hence they have kinetic energy. If you keep a pinwheel, then on its path you will see that pinwheel starts rotating. This shows that cathode rays have kinetic energy. Now I want to show you the real formation of these cathode rays. So you can see on the screen, I am showing you the video where you can see the real formation of cathode rays. On the screen you can see a discharge tube that is known as cathode ray tube, which is made up of glass. This, and it is the screen, the whole
There's a screen you can, which you can see at the back. You can see the white portion. This is a fluorescent screen made up of zinc sulfide or some any other fluorescent material so that we can see. Otherwise, they are not we will not be able to see the rays. So this screen we have provided, and that both the terminals are connected with the battery. As soon as the current is passed through this discharge tube, you will be able to see the spark. So you can see anode here, cathode here, and the stand is there. Very low pressure of gas is present inside this cathode rays. Now we'll plug in to pass the electric current, and you can see the green spark here. This green spark is actually cathode rays. Look at the deflection shown by magnet. When magnet is put near the cathode rays, the deflection can be seen. You know how to make the electrodes. In the battery, the positive term, there are two terminals, positive and negative. So the terminal which is connected to the positive terminal of the battery becomes positive electrode, and it is named as anode. While the electrode which is connected to the negative terminal is called cathode or the negative electrode. Then this is the requirement of this experiment, that there should be this much volt current and pressure of the gas should be this much. This you have to learn, that how cathode rays are produced by these two things. Properties of cathode ray: they travel from cathode to anode in straight lines. They cause greenish yellow fluorescence on the soda glass screen, zinc sulfide screen placed in the tube. Then they are affected by electric field if they are inflected towards the positive field and deflected away from the negative field. This shows that they carry negative charge. So these are the properties of cathode rays. When a beam of cathode ray is made to fall upon hard metallic targets like tungsten, X-rays are produced. They penetrate through matter. They can pass through matter. They cause ionization of the gas through which they pass. This line I'll be explaining when we'll study discovery of protons. The ratio of the charge to mass of the particle constituting cathode ray remains the same. Charge to mass ratio remains the same, because they don't depend upon the nature of the gas taken and of the metal forming the cathode. They produce the shadow of an opaque object placed in their path and make a light paddling wheel rotate, or pinwheel rotate. This we have seen in the video. Then what was the conclusion given by Thomson? That they are negatively charged and they are called as electrons, meaning atom of negative electricity, which was given by Johnson Stoney. These negatively charged particles are an integral part of all atoms. All atoms have these particles. And electrons have both definite mass and definite electric charge, both of which are independent of the nature of the gas in the discharge tube. Actually, mein kya ho raha hai? Exactly jo process ho raha hai discharge cathode ray tube mein. Ye jo aapke electrodes hain, they are made up of metal. जब आपने हाई चार्ज लगाया तो क्या हुआ, जो नेगेटिव टर्मिनल पे जो इलेक्ट्रॉन्स थे इस मेटल में, जो इस मेटल में इलेक्ट्रॉन्स थे, वो पॉप आउट कराए करके बाहर निकल आए और इधर की तरफ मूव करने लगे पॉजिटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड की तरफ. लेकिन रास्ते में कोई रेजिस्टेंस नहीं था. रेजिस्टेंस क्यों नहीं था? रेजिस्टेंस किसका होता है? गैस का रेजिस्टेंस होता है. चूँकि हमने प्रेशर बहुत कम कर रखा है इसके अंदर, तो रेजिस्टेंस करने के लिए कोई नहीं था बिल्कुल भी. जो पार्टिकल्स थे यहाँ पे गैस के, बहुत रेयर पार्टिकल्स थे, तो उनको पास करते हुए इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ जा रहे थे. तो इसलिए इनको हमने कहा, चूँकि कैथोड से निकल रहे थे, नेगेटिव टर्मिनल इज़ कॉल्ड कैथोड, सो कैथोड से निकल के एनोड की तरफ जा रहे थे, तो इनको हमने क्या बोला, इनको हमने बोला कैथोड रेज. They are coming out from the metal which is used as electrode. लेकिन चूँकि इलेक्ट्रॉन बहुत ही छोटा पार्टिकल है, उसका मास negligible है, तो किसी भी मेटल से, irrespective of the metal used, किसी भी मेटल से अगर वो इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो उसकी जो प्रॉपर्टीज़ होंगी वो
सेम होंगी, इसीलिए दे आर इंडिपेंडेंट। याद रखेंगे इस चीज़ को, कैथोड रेज आर इंडिपेंडेंट ऑफ द मेटल ऑफ द इलेक्ट्रोड और द गैस विच इज यूज इनसाइड द डिस्चार्ज ट्यूब। लेट्स सी द प्रॉपर्टीज ऑफ इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम ऑल सोर्स आर अलाइक, हैविंग आइडेंटिकल मास, दे आर कॉन्स्टिट्यूएंट पार्ट ऑफ ऑल एटम्स। द मास ऑफ द इलेक्ट्रॉन इज 1/1837 द मास ऑफ द हाइड्रोजन एटम। ये हाइड्रोजन एटम का मास है, इसको अगर हम डिवाइड करें 1837 से तो वी विल टेक आउट द मास ऑफ द इलेक्ट्रॉन विच इज वेरी वेरी स्मॉल एंड दस नेग्लिजिबल। इसीलिए एटम का जब मास कैलकुलेट करते हैं तो इलेक्ट्रॉन के मास को अवॉइड कर देते हैं। एंड इलेक्ट्रॉन कैरीज यूनिट नेगेटिव, यूनिट मतलब वन नेगेटिव चार्ज, और उसका मैग्नीट्यूड कितना है, सेम एज पॉजिटिव। पॉजिटिव का भी यही होता है 1.602 × 10⁻¹⁹ कूलम्स, बट यहाँ पे चूंकि नेगेटिव है तो उसको नेगेटिव हमने उसके आगे नेगेटिव साइन लगा दिया है। इलेक्ट्रॉन्स आर एक्सट्रीमली स्मॉल, देयर रेडियस इज लेस दैन 1 × 10⁻¹⁵ मीटर्स। An electron may be defined as a subatomic particle having a unit negative charge and a mass equal to 1/1837 of hydrogen atom. It is denoted by the symbol this. इसमें आप देख रहे हैं superscript 0 means mass और नीचे minus 1, subscript minus 1 means electrical charge. तो mass उसका 0 और electrical charge minus 1. So as I told you in the last video that electrons were discovered and atom as a whole is neutral, so this suggestion or this thought gave rise that there must be some positively charged particle also in the atom. So discovery of proton was done and they were discovered by E. Goldstein. Okay, so discovery of proton was done on the fact that atom is a neutral and there are negatively charged particles in it, so there must be positively charged particle also. Otherwise, atom would not be electrically neutral. So, he was a German scientist, E. Goldstein, and he was performing experiment with a discharge tube fitted with a perforated cathode. This experiment was similar to what we have studied in electron. Same discharge tube was used. Only thing, the only change which he did was that he has done some holes in the cathode. Holes were done in the cathode, he has made them perforated. Perforated means small holes were cut. And why these holes were cut? To allow the passage of positive rays. And how he knew that there will be positive rays? Because he thought the negative rays are there, so there must be some positive rays. So he has done this experiment. A ray which was just opposite to the cathode ray in all respect was emitted from the anode. इस एक्सपेरिमेंट में आपको इतना ध्यान रखना है कि ये जो एक्सपेरिमेंट हुआ था ये सिमिलर था बिल्कुल उसके जैसा, बस इसमें थोड़ा सा जो प्रेशर था गैस का वो उतना कम नहीं था जितना वहाँ पे कम था, और यहाँ पे जो गैस थी बीच में वो आयनाइज हो रही थी और इस वजह से जो आयन्स थे उन वो मूव कर रहे थे, जो पॉजिटिव आयन्स थे देवर मूविंग। सो लेट सी वन वीडियो एंड देन आई विल बी एक्सप्लेनिंग दिस। So same discharge tube was used, only thing is cathode were made perforated, you can see small holes here, perforated cathode, and gas is present, okay, gas is present between the cathode and these are the gas atoms, any gas, whatever gas you want to take, they have taken. Suppose I took hydrogen gas, now see, cathode say रेज निकल रही हैं, वही जो अभी निकल रही थी हमारी कैथोड रेज, इलेक्ट्रॉन्स वर मूविंग वेरी फास्ट, और जब ये मूव कर रहे थे बहुत फास्ट तो आपने नोटिस किया कि ये क्या कर रहे हैं एक्चुअली में, जो एटम्स हैं हमारे गैस के एटम्स हैं उनको हिट कर रहे हैं, और जब उनको हिट करते हैं ये तो क्या हो जाता है, उनमें से इलेक्ट्रॉन पॉप आउट हो जाते हैं। ये थोड़ा ध्यान रखने वाली बात है कि जैसे ही उसमें इलेक्ट्रॉन, ये जो पिंक बॉल्स छोटे छोटे दिखाई दे रही हैं आपको, पर्पल बॉल्स, ये इलेक्ट्रॉन्स हैं जो कि निकल रही हैं कैथोड से, ठीक है, जो हमारी कैथोड रेज थी, ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं दे आर मूविंग विद वेरी वेरी हाई स्पीड एंड दे आर एक्चुअली हिटिंग द एटम्स ऑफ द गैस, और जैसे ही एटम्स को ये हिट करती हैं उस एटम में से इलेक्ट्रॉन निकल जाता है, और उसमें क्या बचता है, जब इलेक्ट्रॉन अगर निकल गया तो वो जो
गैशियस एटम जो न्यूट्रल था वो क्या बन जाएगा, वो पॉजिटिवली चार्ज्ड आयन बन जाएगा। और चूंकि वो पॉजिटिवली चार्ज है तो वो किसकी तरफ अट्रैक्ट होगा, वो अट्रैक्ट होगा आपका नेगेटिवली चार्ज की तरफ, तो उसका जो मूवमेंट होगा वो टुवर्ड्स कैथोड होगा। तो अब आप फिर से देखेंगे इस वीडियो को, देन यू विल अंडरस्टैंड हाउ दे आर किकिंग, और किकिंग के बाद इलेक्ट्रॉन्स निकल जा रहे हैं, सी, एंड दिस पॉजिटिवली चार्ज्ड गैशियस एटम और आयन विल मूव टुवर्ड्स द कैथोड। कैथोड चूंकि परफोरेटेड है, उसमें छेद है, तो उसमें से होके वो इस तरफ आ जाएंगे। अगर हम पीछे यहाँ पे एक जिंक सल्फाइड की स्क्रीन लगाएं तो हमें यहाँ पे स्पार्क्स नजर आएंगे। और चूंकि कैनल से निकले हैं तो इन रेस को क्या नाम दिया गया, कैनल रेस कहा गया इनको। नाउ दिस इज व्हाट प्रोटॉन इज एंड मूवमेंट ऑफ प्रोटॉन इज हैपनिंग हियर। सो आपने देखा किस तरह से एक्सपेरिमेंट में, यहाँ पे हमारा कैथोड है ये, और इस कैथोड में यहाँ पे गैशियस आयंस हैं, गैस के एटम्स हैं, उनके अंदर इलेक्ट्रॉन्स हैं। यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं, कैथोड रेज जो निकल रही हैं वो इसमें से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल दे रही हैं, तो इलेक्ट्रॉन अपना उसी तरफ जा रहे हैं। लेकिन जैसे ही इलेक्ट्रॉन निकल जाता है, हम एक एग्जाम्पल हाइड्रोजन का ले लेते हैं सो दैट यू अंडरस्टैंड। चलिए हाइड्रोजन का एग्जाम्पल लेते हैं। हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर है 1, यानी कि उसके अंदर एक प्रोटॉन है जो कि न्यूक्लियस में बैठा हुआ है, और एक इलेक्ट्रॉन है जो कि आउटरमोस्ट शेल में घूम रहा है। अभी क्या हुआ, एक इलेक्ट्रॉन आया बहुत तेज और उसने इस इलेक्ट्रॉन को पॉप आउट कर दिया। तो अब क्या बचा इसमें, अगर ये हट गया यहाँ से, ये चीज़ हट गई, तो अंदर सिर्फ क्या बचा, एक प्रोटॉन बचा, यानी पॉजिटिवली चार्ज प्रोटॉन। ये जो पॉजिटिवली चार्ज प्रोटॉन बन गया यहाँ पे, ये भागेगा नेगेटिवली चार्ज कैथोड की तरफ, क्योंकि कैथोड क्या है, कैथोड नेगेटिवली चार्ज है। एनोड क्या है, एनोड पॉजिटिवली चार्ज है। तो ये भागेगा किस तरफ, ये कैथोड की तरफ भागेगा। और चूंकि कैथोड में होल्स हैं सो वो यहाँ आके स्ट्राइक करेगा। अगर यहाँ पे हम एक फ्लोरोसेंट स्क्रीन लगा देंगे तो यहाँ हमें स्पार्क्स दिखाई देंगे, और ये स्पार्क शो करते हैं कि कुछ रेज जो हैं वो ऑपोजिट चल रही हैं। दे आर नॉट मूविंग टुवर्ड्स एनोड एज कैथोड रेज वर मूविंग, दे आर मूविंग अवे फ्रॉम दी एनोड एंड दे वर गोइंग टुवर्ड्स कैथोड। कैथोड बींग परफोरेटेड, दे आर स्ट्राइकिंग द दिस थिंग सो दैट दीज रेज आर पॉजिटिव रेज। लेकिन आप ये थोड़ा ध्यान रखिएगा कि जो पॉजिटिव रेज हैं ये प्रोटॉन्स नहीं हैं, ये सिर्फ हाइड्रोजन के केस में प्रोटॉन हैं, क्योंकि हाइड्रोजन के पास एक ही प्रोटॉन होता है, कोई न्यूट्रॉन नहीं होता है। लेकिन अगर कोई गैस हम बड़ी हैवी गैस ले लेते हैं, फॉर एग्जांपल वी टेक हीलियम, तो हीलियम का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो क्या है, हीलियम के पास 2 इलेक्ट्रॉन्स हैं जो कि आउटरमोस्ट शेल में हैं, और उसके न्यूक्लियस में, उसके न्यूक्लियस में 2 प्रोटॉन्स और 2 न्यूट्रॉन्स बैठे हुए हैं, ठीक है। तो अगर ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से रिमूव कर देंगे हम, तो क्या बचेगा, हमारे पास बचेंगे 2 प्रोटॉन और 2 न्यूट्रॉन बचेंगे जो कि पॉजिटिवली चार्ज होंगे, क्योंकि न्यूक्लियस पॉजिटिवली चार्ज होता है। तो वो इस तरफ भागेगा, है ना, तो वो खाली प्रोटॉन नहीं भाग रहा है, वो क्या भाग रहा है, वो पूरा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन भाग रहे हैं जो कि पॉजिटिवली चार्ज हैं। तो इसलिए ये ध्यान रखेंगे कि जो हमारी एनोड रेज हैं, कैनल रेज हैं, दे आर नॉट द मूवमेंट ऑफ प्रोटॉन, इट इज़ ओनली इन द केस ऑफ हाइड्रोजन दैट द मूवमेंट ऑफ प्रोटॉन इज देयर। फॉर अदर थिंग्स इट इज गैशियस आयन, द पॉजिटिव गैशियस आयन विच इज मूविंग। अगर हीलियम में से हमने इलेक्ट्रॉन निकाल दिया है तो वो पॉजिटिवली चार्ज आयन जब बनेगा वो इस तरफ मूव करेगा, ठीक है। तो ये इसको समझ लेंगे इन नेक्स्ट क्लास, व्हेन यू कम इन क्लास 9th, इसको और इलैबोरेटली वी विल बी एक्सप्लेनिंग। द एनोड रेज कंसिस्ट ऑफ, मतलब उसके अंदर होते हैं पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स भी, ठीक है, पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स भी होते हैं जिनको हमने बोला प्रोटॉन्स। तो ये जो इनकी प्रॉपर्टीज हैं किस पे डिपेंड करेगी, जो गैस हमने यहाँ पे जो भी गैस हमने फिल करी है उस पे डिपेंड करेगी। अगर हाइड्रोजन जैसी हल्की गैस होगी तो वो प्रोटॉन ही होगा जो मूव करेगा, लेकिन अगर हीलियम जैसी भारी गैस होगी, बड़ी मतलब उसका साइज बड़ा होगा एटम का, तो अलग प्रॉपर्टीज़ होंगी। तो इसका मतलब जो हमारी एनोड रेज हैं वो किस पे डिपेंड करती हैं, वो डिपेंड करती हैं नेचर ऑफ द
गैस विच इज फिल्ड हियर, जबकि हमारे कैथोड रेज वर नॉट डिपेंडेंट अपॉन द नेचर ऑफ द गैस विच वॉज फिल्ड. तो जब भी एक्सपेरिमेंट होगा कैथोड रेज भी निकलेंगी और उसमें से एनोड रेज भी निकलेंगी, लेकिन अगर उसमें बिल्कुल भी गैस नहीं है, बिल्कुल वैक्यूम है, बहुत ही कम अगर गैस है उसके अंदर, तो क्या होगा, तो हमारी एनोड रेज बहुत कम निकलेंगी, लेकिन बहुत कम निकलेंगी. लेकिन अगर हमने यहाँ पे जो गैस फिल करी है वो थोड़ी सी ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू जो लास्ट एक्सपेरिमेंट था, तो हमारी दोनों रेज निकलेंगी. इस टाइम पे कैथोड रेज कम निकलेंगी और एनोड रेज ज़्यादा निकलेंगी. इट इज़ द सेम एक्सपेरिमेंट. सो हमने देखा कि कैसे एनोड रेज फॉर्म हुई थी. एनोड रेज में दे वर डिपेंडेंट अपॉन दी गैस विच इज़ टेकन, क्योंकि यहाँ पे प्रेशर हमने थोड़ा बढ़ा दिया था, गैस ज़्यादा ले ली थी. तो यहाँ पे जो गैस के पार्टिकल्स थे, ये जो इलेक्ट्रॉन्स इधर आ रहे थे कैथोड में से, क्योंकि सेम वोल्टेज लगाया था, तो जो इलेक्ट्रॉन्स आ रहे थे वो उसको हिट कर रहे थे, और हिट करने के बाद इसमें से इलेक्ट्रॉन निकाल दे रहे थे, और वो इलेक्ट्रॉन जो है किधर की तरफ जा रहा था, एनोड की तरफ, क्योंकि वो नेगेटिव पार्टिकल. लेकिन जब इस गैस के पार्टिकल में से इलेक्ट्रॉन निकल गया तो उस पर पॉजिटिव चार्ज आ गया और वो इस तरफ जा रहा था. तो इसी को बोलते हैं कि कैथोड रेज कैन क्रिएट आयनाइजेशन ऑफ गैस. तो किस तरीके से कैथोड रेज ने आयनाइजेशन किया, उन्होंने गैस के मॉलिक्यूल में से, गैस के एटम में से इलेक्ट्रॉन को पॉप आउट करा दिया, निकाल दिया, और बचा उसमें पॉजिटिव आयन, और उसके अंदर उसका पॉजिटिव आयन बच गया. तो इस तरीके से कैथोड रेज कैन कॉज आयनाइजेशन ऑफ गैस, और यही रीज़न है कि जो जो आयनाइजेशन होता है गैस का, उसमें से निकलती है हमारी पॉजिटिव रेज, क्योंकि वो पॉजिटिव आयन इधर की तरफ भागता है. एग्जांपल ले लेते हैं हीलियम का. हीलियम के अंदर दो इलेक्ट्रॉन है और दो ही प्रोटॉन है. अगर इसमें से हमने दो इलेक्ट्रॉन हमने पॉप आउट करा दिए, इसमें से निकाल दिए, तो इसके अंदर हमारा दो प्रोटॉन रह जाएगा और ये पॉजिटिव आयन बन जाएगा. तो हीलियम का आयनाइजेशन हो गया और इस तरफ से हीलियम का ये जो पॉजिटिव वाला है वो इधर की तरफ भागेगा कैथोड में से, चूँकि इसमें होल किए थे तो होल में से निकल के वो यहाँ पे स्ट्राइक करेगा, यहाँ पे फ्लोरोसेंट आपको दिखाई देगा रेज. तो इसका ये मतलब हुआ कि सम पार्टिकल्स आर कमिंग आउट फ्रॉम दी कैथोड विच इज़ परफोरेटेड एंड गोइंग टूवर्ड्स दिस थिंग एंड गोइंग अवे फ्रॉम दी कैथोड, नॉट टूवर्ड्स एनोड, बट दे आर कमिंग टूवर्ड्स द कैथोड एंड देन पासिंग दिस कैथोड बिकॉज देर इज परफोरेशन. सो दिस इज द क्वालिटी ऑफ कैथोड रेज, दैट कैथोड रेज कैन कॉज आयनाइजेशन ऑफ गैस, एनी गैस. लेकिन कौन सी रेज निकलेगी, पार्टिकल कैसा होगा जो यहाँ पे आके स्ट्राइक कर रहा है, इट उसका जो नेचर है डिपेंड करेगा गैस पे. अगर गैस जो है छोटा एटम है तो हल्का, मतलब उसकी गैस की प्रॉपर्टीज़ अलग होंगी, और अगर हैवी एटम लिया आपने हीलियम की तरह तो उसकी प्रॉपर्टीज़ अलग होंगी. लेट्स सी द प्रॉपर्टीज ऑफ एनोड रेज. दे ट्रैवल इन स्ट्रेट लाइन, दे कंसिस्ट ऑफ माइन्यूट मटीरियल पार्टिकल एंड हेंस प्रोड्यूस मैकेनिकल इफेक्ट. मैकेनिकल इफेक्ट मतलब वही पिन व्हील को घुमा देगा, तो उसको मैकेनिकल इफेक्ट कहते हैं. पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स होते हैं, दे आर डिफ्लेक्टेड बाई इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड सेम एज कैथोड रेज, लेकिन बस उसका डायरेक्शन ऑपोजिट रहता है. और दे प्रोड्यूस फ्लोरोसेंस ऑन जिंक सल्फाइड स्क्रीन, जिंक सल्फाइड स्क्रीन पे फ्लोरोसेंस स्पार्क देता है. और जो ईएम रेशियो है वो चेंज होता रहता है, क्योंकि जो आप गैस लेंगे उसके हिसाब से मास का और चार्ज का रेशियो, जो चार्ज है वो तो सेम रहेगा, लेकिन जो उसका मास है वो वेरी करता रहेगा डिपेंडिंग अपॉन द गैस, एंड दस द वैल्यू इज मच लेस देन ऑफ एन इलेक्ट्रॉन एंड इज मैक्सिमम इन हाइड्रोजन इज टेकन इन द डिस्चार्ज ट्यूब. और जो रेशियो की जो ये रेशियो है, इसमें हाइड्रोजन अगर लेंगे हम उसको, तो उसकी जो वैल्यू आएगी वो मैक्सिमम आ जाएगी. अ प्रोटॉन हैज़ अ यूनिट पॉजिटिव चार्ज ऑफ प्लस वन एंड द वैल्यू इज सेम एज इलेक्ट्रॉन. मास इज 1837 टाइम्स द मास ऑफ एन इलेक्ट्रॉन, which is this. The proton resides in the central part of the atom, that is in the nucleus. It is defined as subatomic particle having mass 1 amu, that is equal to hydrogen atom, has unit positive charge, denoted by this symbol, where 1 stands, superscript 1 stands for its mass, and plus 1, subscript plus 1, represents its 1 positive charge.
How is proton formed? Proton is formed by the loss of an electron from a hydrogen atom. Hydrogen के पास एक्चुअली में एक ही इलेक्ट्रॉन है, वन इलेक्ट्रॉन. तो जब ये वन इलेक्ट्रॉन दे देगा तो इसके पास पॉजिटिव चार्ज आएगा एंड दिस इज नोन एज प्रोटॉन. सो एच प्लस को भी आप प्रोटॉन कह सकते हैं क्योंकि इसमें और कुछ है नहीं, बिकॉज देर इज़ नो न्यूट्रॉन इन हाइड्रोजन एटम. उसके पास सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन है. इलेक्ट्रॉन अगर हटा दिया तो वो सिर्फ एक प्रोटॉन रह जाता है बस. इसीलिए हाइड्रोजन एटम को जिसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकल गया उसको हम प्रोटॉन भी बोलते हैं और हाइड्रोजन आयन भी बोलते हैं. इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन हो गई. अब हमें पता चल गया कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन हमारे पास हैं, तो अब ये कैसे अरेंज्ड हैं एटम में. दिस वॉज द क्वेश्चन दैट हाउ दीज इलेक्ट्रॉन्स एंड प्रोटॉन्स आर अरेंज्ड इन द एटम. व्हाट इज द स्ट्रक्चर ऑफ एटम. तो सबसे पहले ये जो अरेंजमेंट था ऑफ इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन वॉज गिवन बाय जे जे थॉम्सन, और उन्होंने इसका नाम रखा अपना प्लम पुडिंग मॉडल. So how these electrons and protons are distributed, this was explained by Thomson, because it was not known how they are arranged. You can see on the screen there are three types of arrangement. It can be anyone, means it was not sure how these electrons and protons are arranged. So Thomson was the first to give the model, and he called it as plum pudding model because it represented the Christmas pudding. See, you can see on the screen, the electrons are like raisins and all nuts and cherries which are there on the Christmas pudding, whereas the pudding itself is positively charged. It can be compared to as watermelon also. So positive charge is that red thing which is there in the watermelon, and black seeds are actually the electrons. So atom is electrically neutral because electrons are equal to the number of proton, or the charge which is positive charge of the whole sphere is equal to the charge which is there on the electrons, and electrons are embedded in the sphere of positive charge. So this model was given by J.J. Thomson, but it failed to explain the other experimental observations, and that is why this model was discarded. But in 1911, Ernest Rutherford, he was a scientist from New Zealand, actually conducted an experiment to find the arrangement of electrons and protons in the atom. And his experiment actually led to the discovery of the nucleus in the center of the atom. So these were his associates. And Rutherford's experiment is known as Rutherford's alpha particle scattering experiment, in which he has taken source of alpha particle and he has kept it in a lead container. So what are alpha particles? They are positively charged particle with 2 unit of positive charge and 4 unit of mass. Actually alpha particles have high energy and they are formed by the removal of 2 electrons from the helium atom. Agar hum helium atom mein se 2 electron nikal dein तो उसमें क्या बचेंगे, उसमें बचेंगे 2 प्रोटॉन और 2 न्यूट्रॉन. तो चार्ज हो गया +2 और उसका मास हो गया +4. सो व्हाट आर अल्फा पार्टिकल्स? इट इज द पार्टिकल, इट इज द हीलियम पार्टिकल फ्रॉम विच 2 इलेक्ट्रॉन्स आर रिमूव्ड. सो दीज अल्फा पार्टिकल्स हैव हाई एनर्जी, दे आर वेरी हैवी, एंड ही बॉम्बार्डेड दीज अल्फा पार्टिकल्स ऑन अ वेरी थिन गोल्ड फॉइल, बहुत ही पतली गोल्ड फॉइल. गोल्ड फॉइल गोल्ड क्यों लिया उसने? Why he has taken gold foil? Because gold foil को आप सबसे पतला बीट कर सकते हैं, highly ductile है, वो malleable है बहुत ज़्यादा, तो इसलिए उसको they can be beaten down into sheet, बहुत पतली sheet उसकी बन जाती है, और जितनी पतली sheet होगी उतना structure of atom एक तरह से show होगा कि atom जो है वो आप जो ये alpha particles डाल रहे हैं ये सीधे एटम पे स्ट्राइक कर रहा है. और उसके चारों तरफ उसने लगा दी एक फ्लोरोसेंट स्क्रीन ताकि उस पर जब स्पार्क हो, जब इलेक्ट्रॉन्स जो अल्फा पार्टिकल्स है जब वो स्ट्राइक करें तो वहाँ पे स्पार्क नजर आए. और ये पूरा एक्सपेरिमेंट उसने एक बंद कमरे में, अंधेरे कमरे में, इन द डार्क रूम ही हैज कंडक्टेड, बिकॉज दैट टाइम देर आर नो दिस थिंग टू काउंट द स्पार्क. नाउ वी हैव मेनी मॉडर्न मशीन्स, बट दैट टाइम दे काउंटेड द स्पार्क्स विच हैपेंड and the area where spark happened. Now you can see here, these are the atoms
ये आप गोल्ड फॉइल का, हम एक तरह से वो समझ लीजिए एक्सरे है कि ये गोल्ड फॉइल है। गोल्ड फॉइल में आपको दिखाई दे रहे हैं कि ये एटम्स हैं, गोल्ड फॉइल के, गोल्ड के एटम्स हैं, अल्फा पार्टिकल्स आर मूविंग। तो जनरली क्या हो रहा है, जितने भी अल्फा पार्टिकल्स जा रहे हैं वो पास कर रहे हैं बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में, एंड दे ऑल आर स्ट्राइकिंग द गोल्ड फॉइल, और उसके बाद से पास करके कहाँ जा रहे हैं, दे आर स्ट्राइकिंग द डिटेक्टर जो आपने यहाँ पे लगाया है। ये देखिए इस तरीके से मोस्ट ऑफ द अल्फा पार्टिकल वेंट स्ट्रेट, दे आर नॉट डिफ्लेक्टेड, लेकिन बहुत कम क्वांटिटी में डिफ्लेक्ट हो रहे हैं जो कि दूसरे एरिया में जा रहे हैं, और बहुत ही कम जो है वो रीबाउंड हो रहे हैं, वापस आ रहे हैं। तो उन्होंने इसको कैसे एक्सप्लेन किया, ही हैज़ एक्सप्लेन्ड इट ऑन द बेसिस कि प्लम पुडिंग तो नहीं हो सकता, क्योंकि अगर अल्फा पार्टिकल पॉजिटिवली चार्ज हैं तो अगर इस तरह से इलेक्ट्रॉन्स में स्कैटर्ड हैं तो जैसे ही वो इलेक्ट्रॉन को मिलते वो वापस से आ जाते, डिफ्लेक्ट हो जाते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ बिकॉज दे पास्ड, मोस्ट ऑफ द अल्फा पार्टिकल पास्ड, दैट मीन्स द एटम इज वेकेंट। सो बेस्ड ऑन द ऑब्जर्वेशन जो उन्होंने किया अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग डायग्राम इसका, लेट्स सी, बिकॉज मोस्ट ऑफ द अल्फा पार्टिकल पास थ्रू द गोल्ड फॉइल विदाउट एनी रिफ्लेक्शन, दैट मीन्स मोस्ट ऑफ द स्पेस विद इन द एटम इज एम्प्टी, ज़्यादातर जो स्पेस है वो एम्प्टी है और इसीलिए वो स्ट्रेट जा रही हैं। लेकिन सम अल्फा पार्टिकल्स वर डिफ्लेक्टेड बाय लार्ज एंगल, इसका मतलब कि कहीं पे बीच में कुछ ऐसा पॉजिटिवली चार्ज रीजन मिला होगा जिससे वो डिफ्लेक्शन होके वापस आ गया। कुछ अल्फा पार्टिकल्स एक्सपीरियंस द डिफ्लेक्शन, स्लाइट डिफ्लेक्शन, सो इट वॉज कंक्लूडेड द वॉल्यूम ऑक्यूपाइड बाई द न्यूक्लियस इज वेरी वेरी स्मॉल। सिंस अल्फा पार्टिकल्स विच आर कंपेरेटिवली डेंसर वर डिफ्लेक्टेड बाय द न्यूक्लियस, इट शोज दैट ऑलमोस्ट कंप्लीट मास ऑफ द एटम मस्ट बी विद इन द न्यूक्लियस। सो लेट सी रदरफोर्ड्स अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट ने क्या किया, ही बॉम्बार्डेड अ थिन शीट ऑफ गोल्ड, गोल्ड की जो थिकनेस देखिए बहुत ही पतली शीट बनाई है, 0.00004 सेंटीमीटर, वेरी वेरी थिन, विथ अल्फा पार्टिकल्स। आई ऑलरेडी टोल्ड यू वॉट आर द अल्फा पार्टिकल्स, अल्फा पार्टिकल्स आर द चार्ज पार्टिकल्स विथ टू यूनिट्स ऑफ पॉजिटिव चार्ज एंड 4 यूनिट्स ऑफ मास, दे आर फॉर्म बाय द रिमूवल ऑफ 2 इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम हीलियम एटम। तो इस तरीके से अल्फा पार्टिकल्स पास हो रहे हैं। यू जस्ट लुक एट द डायग्राम हियर, डायग्राम विच शोज द स्कैटरिंग ऑफ अल्फा पार्टिकल बाय सिंगल एटम, दिस यू विल बी ड्रॉइंग इन योर कॉपी, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट डायग्राम। सो दीज आर द अल्फा पार्टिकल्स विच आर बॉम्बार्डेड, यू कैन सी मोस्ट ऑफ द अल्फा पार्टिकल हैव पास्ड, स्ट्रेट चले गए हैं बिल्कुल अनडिफ्लेक्टेड, कुछ जो है बहुत कम जो है वो बड़े एंगल से डिफ्लेक्ट हुए हैं, बहुत कम रिबाउंड हुए हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये एक्सपेरिमेंट हुआ था स्कैटरिंग वाला। नो ऑब्जर्वेशंस, व्हाट वर हिज ऑब्जर्वेशंस, मोस्ट ऑफ द अल्फा पार्टिकल पास स्ट्रेट थ्रू द फॉइल विदाउट एनी डिफ्लेक्शन, कोई डिफ्लेक्शन नहीं हुआ, बिल्कुल सीधे चले गए। अ स्मॉल फ्रैक्शन ऑफ देम वर डिफ्लेक्टेड फ्रॉम द ओरिजिनल पाथ बाय अ स्मॉल एंगल्स, ये देखिए ये कुछ एंगल्स स्मॉल एंगल से डिफ्लेक्ट हुए हैं, दे आर वेरी वेरी लेस, सिर्फ ये है एक ये है जो स्मॉल डिफ्लेक्शन हुए हैं जिसमें। ओनली फ्यू पार्टिकल्स बाउंस बैक, वेरी फ्यू बाउंस बैक, वापस आए हैं। वी हैव सीन इन द वीडियो हाउ जे.जे. थॉमसन प्रपोज दिस प्लम पुडिंग मॉडल एंड एंड हाउ दिस डिस्कवरी ऑफ न्यूक्लियस। सो दीज आर द इम्पॉर्टेंट डायग्राम्स विच विल बी ड्रॉइंग इन योर कॉपी। गोल्ड गोल्ड लेने का 2 रीज़न है, एक रीज़न ये भी है कि अगर आप लाइट न्यूक्लिया ले लेते हैं लिथियम, तो वो फास्ट मूविंग अल्फा पार्टिकल उनको उड़ा के लेके जाएगा, पुश कर देगा, इसीलिए उन्होंने गोल्ड को लिया था जो एक हैवी, जिसका एक जो न्यूक्लियस है वो हैवी है, लाइट न्यूक्लिया नहीं है, हैवी न्यूक्लिया है। ओके सो वट एवर ऑब्जर्वेशन रदरफोर्ड मेड, सो दीज आर द क्वेश्चंस, रीजनिंग के क्वेश्चंस हैं ये, आपकी कॉपी में जाएंगे ये। सो व्हाट वर द क्वेश्चंस, मोस्ट ऑफ द अल्फा पार्टिकल पास स्ट्रेट थ्रू द फॉइल एंड व्हाट इज द रीजन फॉर इट, सो दीज आर द रीजंस। फर्स्ट, द एटम कंटेन्स अ लार्ज एम्प्टी स्पेस, दिस इज व्हाई मोस्ट ऑफ द अल्फा पार्टिकल पास थ्रू द मेटल फॉइल विदाउट डिविएटिंग फ्रॉम देयर पाथ, तो दिस इज द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। Then second one, some alpha particles were slightly deflected
from their straight path. And what is the answer? There is a positively charged mass at the center of the atom known as nucleus, in which the entire mass of the atom is concentrated. Therefore, the nucleus is the densest part of the atom, and the electrically positive nature of nucleus is supported by the fact that the positively charged alpha particle approaching the nucleus get deflected. This proved that the nucleus contains protons. Very few, nearly 1 in 10,000 alpha particles were either deflected by very large angles or completely bounced back. The reason is the size of the nucleus is very small compared to the size of the atom, and this is proved by the fact that the most of the alpha particle pass straight through the gold foil. So these were the reasons for these questions, and now the observations were the electrons revolve around the nucleus at large distances from each other and from the nucleus in circular orbits. An atom as a whole is electrically neutral because the total positive charge of the nucleus is balanced by the total negative charge of the electron. That is, number of proton and an electron in an atom are equal. Electrons revolve around the nucleus in closed circular paths. The force of attraction between the negatively charged electron and the positively charged nucleus is counterbalanced by the centrifugal force acquired by the revolving electron, and that is why they don't fall into the nucleus. They don't dissipate the energy. So Rutherford model of atomic structure is similar to the structure of solar system. Just as sun is in the center, planets revolve around it. Similarly, atom, the nucleus contains the main mass and electron revolves around it in orbits or shells. So this was Rutherford's atomic model, and this was the structure he proposed, that there is a nucleus here. You can see the nucleus. There, in the nucleus, there are protons. There are shells in which electrons are revolving. But what was the drawback of Rutherford's atomic model? Very important question. What is the drawback? Question hai ye. What is the drawback of Rutherford's atomic model? So the answer is, Rutherford model failed to explain the stability of an atom. This is the answer of this question. Ki Rutherford ye nahi bata paye the ki ye stable kyun hain. Let's see what was the concept. Because he compared electrons with planets, the main drawback of Rutherford's atomic model was, according to the classical law of mechanics and electrodynamics, physics ke branch hai ye. उन्होंने क्या बोला कि जब भी एक इलेक्ट्रिकली चार्ज पार्टिकल मोशन में रहता है, इट रेडिएट्स एनर्जी. वो अपनी एनर्जी लूज करता है, रेडिएट करता है, और कुछ टाइम के बाद वो एनर्जी जो है इतनी कम हो जाती है कि वो घूमते घूमते सेंटर में फॉल कर जाता है. तो इलेक्ट्रॉन भी एक चार्ज पार्टिकल है, एंड व्हेन मूविंग अराउंड द न्यूक्लियस कंटिन्यूअली शुड रेडिएट एनर्जी, दैट इज़ लूज एनर्जी, और एज अ रिजल्ट इट शुड ग्रेजुअली बी पुल्ड टुवर्ड्स द न्यूक्लियस, क्योंकि वो उसका ऑपोजिटली चार्ज है, and end up colliding with it. और अगर वो collide कर जाएगा तो पूरा जो structure है atom का वो collapse कर जाएगा. Total collapse of atom. Look here, they have shown it with the diagram. The negatively charged electron is losing energy, and when it is losing energy, it is shifting inside, and gradually it is colliding with the positively charged nucleus, and thus structure of atom does not exist according to this law. But एटम का जो स्ट्रक्चर है वो स्टेबल है, तो वो क्यों स्टेबल है ये रदरफोर्ड एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे. ओके, सो दैट इज़ वाई हिज मॉडल वॉज डिस्कार्डेड, फेल टू एक्सप्लेन. इनको करेक्ट किसने किया था? इनको करेक्ट किया था नील बोर ने. नील बोर्स एटॉमिक मॉडल इन 1913, नील बोर, अ डानिश फिजिस्ट, एक्सप्लेन द कॉज ऑफ द स्टेबिलिटी ऑफ एटम इन डिफरेंट मैनर. उसने बोला कि स्ट्रक्चर तो यही है लेकिन इसका जो एक्सप्लेनेशन है वो डिफरेंट है. एंड लेट्स सी व्हाट ही हैज़ प्रपोज्ड. ही हैज़ सेड दैट द इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्विंग अराउंड द न्यूक्लियस आर कन्फाइंड टू सर्टेन फिक्स्ड ऑर्बिट्स कॉल्ड शेल्स, एंड दीज शेल्स और दीज एनर्जी लेवल्स हैव फिक्स्ड अमाउंट ऑफ एनर्जी इन इट. अगर आप पहला शेल लेंगे तो उसकी अपनी एक फिक्स्ड एनर्जी है, सेकंड शेल की अपनी अलग एनर्जी है, थर्ड की अलग एनर्जी है. सो देर आर डिफरेंट एनर्जी लेवल्स. ये जो शेल्स हैं इनको हम क्या बोल सकते हैं? एनर्जी लेवल्स भी बोल सकते हैं, बिकॉज दे हैव फिक्स्ड अमाउंट ऑफ एनर्जी एसोशिएटेड विद इट. एंड वाइल
इट इज़ रिवॉल्विंग अराउंड द न्यूक्लियस इन द ऑर्बिट, मतलब इलेक्ट्रॉन्स आर व्हेन दे आर रिवॉल्विंग दे आर नीदर लूजिंग और गेनिंग एनर्जी, ना वो लूज़ कर रहे हैं ना वो गेन कर रहे हैं जब तक कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाया जा रहा है। ठीक है, तो ये उनके सारा एक्सप्लेनेशन था। द इलेक्ट्रॉन रिवॉल्विंग इन अ पर्टिकुलर ऑर्बिट ऑन गेनिंग अ सर्टन अमाउंट ऑफ एनर्जी जम्प्स टू द नेक्स्ट ऑर्बिट, और जब वो गेन कर लेता है एक पहले शेल में घूमते घूमते, मान लीजिए उसकी एनर्जी इंक्रीज हो गई, एक्साइटेड हो गई ड्यू टू सम रीज़न, देन ओनली इट विल जम्प इन टू अनदर ऑर्बिट, वो दूसरे ऑर्बिट में जंप कर जाता है अपनी एनर्जी के अकॉर्डिंग। मान लीजिए लास्ट शेल में है, बहुत सारी एनर्जी है उस शेल की, इलेक्ट्रॉन अगर मूव करते करते उसने एनर्जी अपनी लूज़ करी तो पहले जंप करके दूसरे इलेक्ट्रॉन में दूसरे शेल में आ जाएगा, तो इस तरीके से वो फिक्स्ड अपनी जो एनर्जी को एडजस्ट करता रहेगा और कोलैप्स नहीं करेगा। फॉर कन्वीनियंस उन्होंने एनर्जी लेवल्स को लेबल किया, जो न्यूक्लियस के पास सबसे पहला शेल है उसको उन्होंने बोला के शेल, और उसको वन शेल भी बोल सकते हैं, दूसरा एल, फिर एम, फिर सो ऑन। ओके, और इस तरीके से ये नंबरिंग भी कर दी उन्होंने, तो या तो आप उनको के एल एम एन ओ पी कह सकते हैं या 1 2 3 4 5 6 शेल कह सकते हैं, तो इस तरीके से उन्होंने नेमिंग कर दी शेल की। तो ऑर्बिट क्लोजेस्ट टू न्यूक्लियस इज़ द के शेल, और सबसे कम एनर्जी के शेल में होती है, लीस्ट अमाउंट ऑफ एनर्जी इज़ इन के इलेक्ट्रॉन्स या के शेल्स, जो के शेल्स में इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको हम के इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। और धीरे धीरे एनर्जी इंक्रीज होती जाती है, तो के में सबसे कम एनर्जी, फिर एल में ज़्यादा, फिर एम में उससे ज़्यादा, फिर एन में उससे ज़्यादा, ओ में उससे ज़्यादा, एन पी में जो लास्ट शेल होगा उसमें सबसे ज़्यादा। ठीक है, तो यहाँ पे ये हो गया हमारा एक्सप्लेनेशन। नाउ डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन, हाउ न्यूट्रॉन्स वर डिस्कवर्ड, टिल रदरफोर्ड न्यूट्रॉन्स वर नॉट डिस्कवर्ड, बट वॉट हैज़ हैपेंड एक्चुअली, एवरीबडी थॉट दैट दे आर टू पार्टिकल्स ओनली, इलेक्ट्रॉन्स एंड प्रोटॉन्स। इलेक्ट्रॉन हैव नेग्लिजिबल मास, सो वट एवर मास ऑफ द एटम इज, इट इज़ इक्वल टू द मास ऑफ द प्रोटॉन। सपोज किसी में दो प्रोटॉन है तो उसका मास 2 mu होना चाहिए क्योंकि उसके अंदर दो प्रोटॉन है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, हमेशा उसका मास उससे अलग निकला, बढ़ा हुआ निकला, ज़्यादा निकला। ठीक है, तो उससे क्या हुआ, जैसे हीलियम का एग्जाम्पल लेते हैं, हीलियम कंटेन्स 2 proton, सो इट शुड हैव 2 amu मास, बट इट हैज़ 4 amu मास। तो उन्होंने पूछा कि भाई, उन्होंने सोचा कि कैसे, हाउ दिस एक्स्ट्रा मास इज देयर, व्हाट कॉजेज दिस एक्स्ट्रा मास, सो इट वॉज देयर फॉर कंक्लूडेड और प्रपोज्ड दैट इन द न्यूक्लियस ऑफ द एटम देयर मस्ट बी अनदर पार्टिकल, एंड दैट पार्टिकल मस्ट नॉट हैव एनी चार्ज, चार्ज नहीं होगा क्योंकि पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज बैलेंस कर रहे हैं, एटम न्यूट्रल है, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एंड नंबर ऑफ प्रोटॉन शुड बी इक्वल, लेकिन ये एक ऐसा पार्टिकल है जिसमें कोई चार्ज नहीं है, लेकिन उसका मास किसके बराबर होना चाहिए, प्रोटॉन के बराबर। क्यों होना चाहिए, क्योंकि एवरी टाइम इट डबल्स, जब भी मास देखा गया 2 का 4 हो गया, 3 का 6 हो गया, सम एक्सेप्शंस आर देयर दैट विल बी लर्निंग, तो वो मास हमेशा डबल हो गया, इसका मतलब कि वो जो पार्टिकल है उसका जो मास है इट इज़ इक्वल टू द मास ऑफ प्रोटॉन। सो इन 1932 चैडविक, आपको नाम याद रखना है, In 1932, Chadwick discovered these particles by bombarding light nuclei like beryllium with alpha particles, that is helium nuclei. Alpha particle आपको पता है, अभी हम पीछे पढ़ के आ रहे हैं, और उन्होंने यहाँ पे इस experiment को करा था, इस experiment की detail is not in your syllabus, so you just have to learn that how Chadwick discovered, he discovered these particles through neutron by bombarding light nuclei like beryllium with alpha particles, that is helium nuclei. ये उन्होंने बम्बार्ड किया था, एंड ही इज गॉट दैट पार्टिकल न्यूट्रॉन। दीज पार्टिकल्स आर फाउंड टू बी न्यूट्रल, सो कॉल देम न्यूट्रॉन। ये डेफिनेशन आ गई न्यूट्रॉन की, सब अटोमिक पार्टिकल ऑफ फंडामेंटल पार्टिकल ऑफ एन एटम विथ नो चार्ज एंड मास इक्वल टू मास ऑफ प्रोटॉन, ऑलमोस्ट इक्वल, इट इज डिनोटेड बाय दिस, वेयर एज सुपरस्क्रिप्ट 1 मीन्स मास एंड सबस्क्रिप्ट 0 मीन्स चार्ज। वट आर द प्रॉपर्टीज ऑफ न्यूट्रॉन, दिस पार्टिकल वॉज नॉट फाउंड टू बी डिफ्लेक्टेड बाई एनी मैग्नेटिक इलेक्ट्रिक फील्ड, प्रूविंग दैट इट इज इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल। ये उसका मास है, बहुत स्लाइटली है उससे अलग प्रोटॉन से। आफ्टर द डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन, इट वॉज फाउंड दैट ऑल एटम्स हैव द फॉलोइंग सिमिलर बेसिक स्ट्रक्चर्स, में इलेक्ट्रॉन्स भी होते हैं, प्रोटॉन्स भी होते हैं, न्यूट्रॉन्स भी होते हैं।
ये बहुत इम्पॉर्टेंट है टेबल, इसको आपको लर्न करना है और इसको कॉपी में लिखना है, लर्न. ओके, राइट इट इन द कॉपी. व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी एंड मॉडर्न एटॉमिक थ्योरी? सो डाल्टन ने क्या बोला, एटम्स आर इनडिविजिबल पार्टिकल्स, लेकिन एटम कैन बी डिवाइडेड इंटू प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन एंड न्यूट्रॉन. तो ये इनका पहला पॉइंट यहाँ पे रॉन्ग हो गया. एटम कैन नीदर बी डिस्ट्रॉय क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड, लेकिन जब न्यूक्लियर रिएक्शन होता है, फ्यूजन एंड फिशन जो आप आगे पढ़ेंगे हायर क्लासेस में, उसमें जो एटम्स हैं वो क्रिएट भी हो जाते हैं और डिस्ट्रॉय भी हो जाते हैं फ्यूजन एंड फिशन रिएक्शन में. फ्यूजन में जब दो बड़े न्यूक्लियर आपस में फ्यूज कर जाते हैं, फिशन में जब एक न्यूक्लियस दो न्यूक्लियस में ब्रेक डाउन कर जाते हैं. द एटम्स ऑफ द एलिमेंट आर अलाइक इन ऑल रिस्पेक्ट बट दे डिफर फ्रॉम द एटम्स ऑफ द अदर एलिमेंट. एक काइंड का एटम जो है वो बिल्कुल सेम होता है, लेकिन आइसोटोप्स जो होते हैं, ये हम अभी आगे एक्सप्लेन करेंगे आपको व्हाट आर आइसोटोप्स. तो आइसोटोप्स मतलब एक ही एटम, एक ही एलिमेंट का जो एटम है वो डिफरेंट हो जाता है. लेट्स वी विल सी व्हेन वी स्टडी आइसोटोप्स. एटम्स ऑफ एलिमेंट्स कंबाइन इन स्मॉल होल नंबर्स टू फॉर्म मॉलिक्यूल्स, लेकिन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में द नंबर कैन बी वेरी बिग सच एज थाउजेंड्स. सो ऑल हिज पॉइंट्स वर प्रूव्ड wrong in the modern atomic theory.